रात के 2 बजे ताजमहल बिल्कुल खामोश होता है। लेकिन एक कमरा ऐसा है जहां गार्ड्स जाने से डरते हैं। कहा जाता है उस कमरे का दरवाजा बंद होने के बाद अंदर से रोने की आवाज आती है, जैसे कोई अपना दर्द सुनाना चाहता हो। एक बार एक नाइट गार्ड ने हिम्मत करके दरवाजा खोला। अंदर कोई नहीं था, बस दीवार पर लिखा था, मोहब्बत अमर नहीं होती। जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा, शीशे में उसका रिफ्लेक्शन मुस्कुरा रहा था, जबकि वो खुद नहीं मुस्कुरा रहा था। अगली सुबह गार्ड गायब था और उस कमरे का दरवाजा अंदर से बंद। आज भी उस कमरे का नाम कोई नहीं लेता, क्योंकि माना जाता है जो उस कमरे में सच देख लेता है वो ताजमहल से कभी बाहर नहीं